ये खतरनाक चूहा चॉकलेट के डिब्बा से चॉकलेट खा रहा है, जिसे देखकर ये लड़की डर जाती है और चिल्लाने लगती है। तभी ये लड़का वहां आता है और चूहे को लात मारकर ऊपर उछाल देता है और चूहे को बोरी में बंद करके बाहर फेंक देता है। तो अब ये लोग देखते हैं कि चूहे ने तो डिब्बा का पूरा चॉकलेट खा लिया है। तो अब ये लड़का एक अंडे को फोड़कर इस डिब्बा में डालता है, फिर इसमें एक स्पेशल पाउडर मिलाकर मिक्स करता है। उसके बाद इसे थोड़ी देर के लिए ओवन में रख देता है। अब आगे जो होता है वो देखकर आप चौंक जाओ, पर वो देखने से पहले कमेंट में लव ऊ मॉम लिखकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लास्ट में जब ये लड़की चॉकलेट खाती है तो वो टेस्टी होता है।